अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वइज़ा मरस्तु फहुवा यशफ़ीन, और जब मैं बीमार होता हूँ तो अल्लाह ही मुझे शिफा देता है। दोस्तों, आज का नुस्खा वबाई नज़ला ज़ुकाम मुज़म्मन यानी कि पुराना नज़ला ज़ुकाम के बारे में है। इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगा। नुस्खा से पहले बेहतर होगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। तो शुरू करते हैं नुस्खे को। तुखम दतूरा स्याह 1 तोला, रेमत चीनी 8 माशा, जंजबील जिसको सुंड कहते हैं 4 माशा, सिमगे अरबी 4 माशा। सिमगे अरबी को पानी में भिगो दें, ये अपना लवाब छोड़ेगी। बाकी 3 चीज़ें अच्छी तरह बारीक कूट के छान के उनको सिमगे अरबी के पानी में डालकर बारीक मसूर के दाने के बराबर गोलियां बना लें। सुबह और शाम 1-1 गोली। हमरा नीम गर्म पानी उबाल लें। गर्म पानी में 2 चम्मच शहद, 1 चम्मच जैतून का तेल डालकर अच्छी तरह हिलाकर उसके साथ ये इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह 2-3 दिन में पुराने से पुराना नज़ला, ज़ुकाम, नाक की हड्डी की खराबी, साइनस का प्रॉब्लम और सांस की तंगी इंशाअल्लाह फाका होगा। आज़मा के देखें, दुआ में याद रखें। खुदा आपका हामी नासर।